अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो? ये देखो यहाँ पे पत्थर सख्त था तो सारे मशीन यहाँ पे आ गए। ये पूरे डजर यहाँ पे लगे पत्थर निकाले, पर पत्थर थोड़ा सख्त था तो इस वजह से हम लोग सारे एक जगह पे आ गए। तो आप लोग कमेंट किया करो, वीडियो को शेयर किया करो और लाइक करके उसके ऊपर कमेंट किया करो, पता चले आप लोग आए यहाँ पे। तो ये आपके लिए मैं वीडियो लगाता हूँ, तो आज की वीडियो पर ज़रूर कमेंट करना। इंशाल्लाह मिलेंगे कल, अभी हम लोग काम में मसरूफ़ हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।